बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप यूनिवर्सल ऑटो मेंटेनेंस यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कैसर खान हूँ। इस वीडियो के अंदर ये मेरे पास इंजन है 3.8 V6 इंजन है मिस्टर बुशी पिजारो का। इस इंजन में प्रॉब्लम है, ये ऑयल कंजम्पशन इसका ज़्यादा है और इसके अंदर से आवाज़ भी आ रही है, नॉकिंग साउंड आ रही है। अब इस इंजन को मैंने गाड़ी से बाहर निकाल लिया है। अब इसको मैं पूरा खोलूँगा और उसके बाद इसके अंदर देखूंगा इसमें क्या फ़ाल्ट है और हम इसको किस तरह से ओवरऑल करेंगे, किस तरह से रिपेयर करेंगे, कौन कौन सी चीज़ें हमें चाहिए इसके अंदर और इसकी कितनी कास्ट आएगी। ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। और इस वीडियो में मेरे साथ अतीक और रहमान टेक्नीशियन ये भी मेरे साथ काम करेंगे। सबसे पहले मैं इसका शुरू करूँगा, यहाँ से इसकी टाइमिंग खोलूँगा, उसके बाद इसके हेड और उसके बाद इसके पिस्टन निकालूँगा, क्रैंकशाफ्ट, और ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तफसील से मैं कंप्लीट इसको वीडियो बनाऊंगा और तफसील से आपको दिखाऊंगा, इसलिए वीडियो को एंड तक देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी हौसला अफजाई के लिए इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि गाड़ी के अंदर से इंजन को मैंने बाहर कैसे निकाला है, उसके लिए कौन कौन सी चीज़ें खोलनी पड़ती हैं और किस तरह से इंजन को बाहर निकालते हैं। ये सारी चीज़ें अब मैं आपको दिखाऊंगा और उसके बाद इंजन जब बाहर निकाल लिया है तो उसको अंदर से कैसे खोलते हैं वो भी आपको आगे चल के वीडियो में दिखाऊंगा आपको। जैसे आपने देखा है मैंने बैटरी इसकी निकाल दी है, एयर फ़िल्टर हाउसिंग निकाल दिया है, एयर फ़िल्टर निकाल दिया है। अब ये नीचे वाली हाउसिंग भी निकाल रहा हूँ और उसके बाद ये एयर होज़ है वहाँ पे इसको खोलना है। और ये सारी चीज़ें जो सामने आपको नज़र आ रही हैं, ये पाइप हैं, इसमें वायरिंग हार्नेस है, इंजन की रेडिएटर है और दूसरी जो भी चीज़ें हैं सारी अब खोल कर मैं निकालूंगा और आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। और उसके बाद इंजन को किस तरह से बाहर निकालता हूँ वो भी आपको दिखाऊंगा। ये सारा इंजन आपको सामने नज़र आ रहा है, ये सारी फिटिंग, ये जो पाइप वगैरह हैं, सारी चीज़ें अभी मैं खोल रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप और आपको दिखाऊंगा किस तरह से निकल रही है। ये इसकी वायरिंग हार्नेस खोल दी है। ये इसका पेट्रोल का पाइप था। ये इसके इनटेक मैनिफोल्ड के बोल्ट जो सेंटर में लगे हुए हैं वो सारे खोल दिए हैं। अब इनको बाहर निकाल रहा हूँ और उसके बाद ये नीचे इसका ब्रैकेट लगा हुआ है जो इनटेक मैनिफोल्ड को सपोर्ट करता है। अब ये सारी चीज़ें खोलने के बाद इसका इनटेक मैनिफोल्ड बाहर निकालूँगा। ये इसका इनटेक मैनिफोल्ड की सारी फिटिंग खुल चुकी है और अब इसको मैं बाहर निकाल रहा हूँ। ये कंप्लीट इसका इनटेक मैनिफोल्ड ये बाहर निकाल दिया है। ये अब नीचे इसकी जगह आप देख सकते हैं, इसका गैसकेट है ये। अब इसके बाद इसके रेडिएटर होज़ खोल रहा हूँ, इसका रेडिएटर बाहर निकालना है। ये इसका रेडिएटर है। इसकी नीचे की साइड से भी दो
कूलर के पाइप लगे होते हैं इसके अंदर, उनको खोलने के लिए ये नीचे वाली शील्ड खोल रहा हूँ और उसके बाद पाइप खोल कर रेडिएटर इस फिर बाहर आएगा उसके बाद। ये सामने आप देख सकते हैं, ये इसके 2 पाइप हैं। ये ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन फ्लूइड का कूलर है जो रेडिएटर के अंदर लगा होता है और ये उसके पाइप हैं। ये इसका रेडिएटर बाहर निकाल दिए। इसका फ़ैन है। इंजन बेल्ट है इसका, ये सामने इंजन बेल्ट भी बाहर निकाल दिया है। ये स्पार्क प्लग की वायर हैं। इसकी एक साइड पे 3 कॉइल लगे होते हैं और दूसरी साइड पे उनके इग्निशन के वायर लगे होते हैं जो स्पार्क प्लग के साथ लगते हैं। ये 3 कॉइल अभी खोल कर इनको बाहर निकालना है। ये इग्निशन कॉयल इसके खोल दिए और इनको बाहर निकाल दिए। अब यहाँ नीचे से इसका एग्जॉस्ट खोल के ये बाहर निकाल दिया। इंजन की बाकी फिटिंग भी खोल दी है। जो इसकी बैक साइड पे वो कैमरे के साथ में आपको नहीं दिखा सकता था, इसके जो राउंड के बोल्ट हैं जो गियर और इंजन को आपस में कनेक्ट करते हैं वो सारे खोल दिए हैं और अब इसको इंजन का बाहर निकालूँगा। ये इंजन इसका आपके सामने बाहर आ रहा है, वेल के साथ इसको चेन अप करके बाहर निकाल रहे हैं। ये इसका इंजन बाहर निकल आया है और अब इसको अंदर से खोल के सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगा। किस तरह से खोलूँगा, कौन कौन सी चीज़ें इसके अंदर डैमेज है वो भी इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा।
ये इसका डेनमो है, जनरेटर है। सबसे पहले इसको खोलना है और उसके बाद इसके सामने जो इंजन बेल्ट टेंशनर लगा हुआ है वो खोलना है और सारी फिटिंग जो सामने की है ये सारी खोल के और उसके बाद इसका टाइमिंग खोलना है। ये इंजन की मैन पुल्ली है, इसको बाहर निकाल दिया खोल के। अब उसके बाद इसकी बाकी जो चीज़ें हैं, इंजन बेल्ट टेंशनर खोल दिया है। ये इसकी टाइमिंग सामने आ गई है। अब इसके जो बाकी कवर हैं टाइमिंग के वो खोलने के बाद टाइमिंग खोलनी है। ये इसके टाइमिंग के मार्क हैं, ये केम के हैं और जो पहले आपको दिखाया है वो क्रिंक का था। क्योंकि ये V6 इंजन है इसलिए इसके ऊपर दो केम के अलग अलग जो है ना केम शाफ्ट हैं, उनके अलग अलग मार्क्स आते हैं। ये इसका इंजन बेल्ट टाइमिंग बेल्ट टेंशनर जो खोल दिया है अभी। इसके इंजेक्टर बाहर निकाल दिए हैं। अब इनटेक मैनिफोल्ड का नीचे वाला हिस्सा जो अभी खोल रहा हूँ मैं।
एग्ज़ॉस्ट मैनिफोल्ड है, ये एग्ज़ॉस्ट मैनिफोल्ड अभी खोल कर इसको बाहर निकालेंगे। ये सारी फिटिंग, टाइमिंग, सब चीज़ें खुल चुकी हैं। और ये दूसरी साइड का इंटेक मैनिफोल्ड जो है ना, ये एग्ज़ॉस्ट मैनिफोल्ड रहता है। इसको खोलने के बाद इसके हेड खोलने हैं। ये इसका इंजन कवर खोल दिया है। ये दूसरी साइड का इंजन कवर खोल रहा हूँ। अब इसके हेड के बोल्ट खोलने के बाद इसका हेड उतारूंगा। ये इसका दूसरा हेड, ये अब दूसरा हेड भी बाहर निकाल दिया है। अब इसका ऑयल पैन खोल रहा हूँ नीचे से, और उसके बाद इसके पिस्टन और क्रिंग बाहर निकालूंगा। ये इसका ऑयल पैन भी खुल गया है। अब इसको ये बाहर निकाल दिया है। ये देखें इसके इंजन के अंदर की कंडीशन है। ये स्टेनर और नीचे की शील्ड खोलने के बाद इसके पिस्टन बाहर निकालूंगा। ये इसका पिस्टन, अब सारे पिस्टन बाहर निकाल रहा हूँ। इसी तरीके से सारे पिस्टन बाहर निकलेंगे। पिस्टन निकालने के बाद अब इसका आगे से वाटर पंप और ऑयल
पंप इसका खोलूँगा ताकि इसकी क्रिंक शाफ्ट बाहर निकाल सकूँ। अब ये इसकी बैक साइड पे इसका फ्लाई व्हील लगा हुआ है। इसको खोलने के बाद इसके पीछे शील्ड और एक मेन ऑयल सील आती है, वो खोलने के बाद इसकी क्रिंक शाफ्ट को बाहर निकालेंगे। व्यूअर्स, अब इसकी क्रैंक शाफ्ट खोल रहा हूँ। क्रैंक शाफ्ट की मेन कैप है, ये खोलने के बाद मैं इसकी कंडीशन चेक करूँगा क्रैंक शाफ्ट की, और पिस्टन बोर अंदर से सारी चीज़ें चेक करेंगे जो ऑलरेडी डैमेज है, जिनकी वजह से ऑयल कंजम्पशन ज़्यादा था। और नेक्स्ट वीडियो में मैं किस तरह से इसको ओवरऑल करते हैं, कौन कौन सी चीज़ें चेंज करते हैं इसके अंदर, वो आपको दिखाऊँगा। इसलिए मेरी नेक्स्ट वीडियो भी देखें और इस वीडियो को लाइक करें, और मेरी हौसला अफजाई के लिए कमेंट्स के ज़रिए मुझे बताएं कि मैं कैसे काम कर रहा हूँ। ये इसकी क्रैंक शाफ्ट अब सामने आ चुकी है, ये इसको बाहर निकाल दिया है। अब ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद इनको ओवरऑल करना है। ये आप देख सकते हैं इसके मेन पीस जो है ना वो डैमेज हो चुके हैं, जिनकी जगह हम नए पीसेस में डालेंगे, और किस तरह से डालेंगे, कौन कौन सी चीज़ें चेंज करेंगे, इसके लिए नेक्स्ट वीडियो में डिटेल आपको बताऊंगा। ये देखें, ये इसके अंदर से डैमेज होकर इसके अंदर पीस गए हुए हैं। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो।